अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैर से होंगे। और आज की वीडियो जो है मेरे लिए बहुत ही ख़ास होने वाली है, क्योंकि मैं अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल करने जा रहा हूँ एक ब्रांड न्यू ग्राफिक्स कार्ड जो कि है MSI का HD 5450। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपने अपने ग्राफिक्स कार्ड को सिस्टम के अंदर लगाना है और ड्राइवर्स को इंस्टॉल करना है। दोस्तों, अगर हम बात करें इसकी स्पेसिफिकेशंस की, तो इसके अंदर एक HDMI पोर्ट देखने को मिलता है मॉनिटर्स को कनेक्ट करने के लिए, एक HDMI। और इसके अलावा इसके अंदर हमें एक VGA कनेक्टर देखने को मिलता है। जिनके पास ओल्ड मॉनिटर्स हैं उनके लिए VGA पोर्ट भी अवेलेबल है, उसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। एकदम एक बजट फ्रेंडली है। और अगर इसके सिस्टम स्पेसिफिकेशंस की बात की जाए, तो इसमें 1 GB का वीडियो रैम देखने को मिलता है। 670 मेगाहर्ट्ज़ इसकी कोर क्लॉक है। और ये डायरेक्ट एक्स 11 सपोर्ट करता है, यानी आपके सभी लेटेस्ट गेम्स इसमें आसानी से चल जाएंगी। तो चलिए जल्दी से इसको इंस्टॉल कर लेते हैं अपने सिस्टम में। चलिए दोस्तों, अब इसको अपने हम सिस्टम में लगाते हैं। और अगर सिस्टम की बात करें तो मेरे पास इस वक्त ऑप्टीप्लेक्स 780 मॉडल मौजूद है। इसके अंदर आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का आपको एक स्लॉट नज़र आ रहा होगा। इस स्लॉट के अंदर आपने इसको इंसर्ट करना है, लेकिन बड़े ही एहतियात से। इसको ज़्यादा प्रेशर हमने अप्लाई नहीं करना, वरना ये डैमेज हो सकता है। ध्यान रखना, आपने बड़े ही एहतियात से लगाना है। छोटी सी गलती से इसका कोई भी छोटा सा पार्ट भी डैमेज हो गया तो आपका पूरा ग्राफिक्स कार्ड बेकार हो सकता है। चलिए दोस्तों, ग्राफिक्स कार्ड तो अब लग गया। अब इसके साथ हम लगाते हैं VGA कनेक्टर, क्योंकि डोल मॉनिटर इसके अंदर हम सेटअप करने वाले हैं। तो दोस्तों, ग्राफिक्स कार्ड को लगाने के बाद अब आपने नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक्स पर जाना है और इसके ड्राइवर को डाउनलोड कर लेना है। और इसको अब इंस्टॉल करने के लिए हमें इस पर सिंपली जस्ट डबल क्लिक करना है और इसको रन एज एडमिन कर लेना है। दोस्तों, डबल क्लिक करते ही आपके सामने एक विंडो ओपन होगी और आपने ओपन होते ही इसको ब्राउज कर लेना है, जहाँ पर भी आपको इंस्टॉल करना चाहते हैं ड्राइवर्स को। उसके बाद इंस्टॉल के बटन पर क्लिक कर देना है। कुछ ही सेकंड्स में आपकी इंस्टॉलेशन लोडिंग कंप्लीट हो जाएगी और एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपने अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, जो भी आप ज़ुबान बोलते हैं। मैं इस वक्त इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि समझने में भी आसान है। और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपने कस्टम या एक्सप्रेस सेट इंस्टॉलेशन का ऑप्शन है आपके पास। एक्सप्रेस सेटिंग पर आपको रेकमेंड करूँगा कि आप वही करें। और ब्राउज के बटन पर क्लिक करके आप अपने डेस्टिनेशन जहाँ पर भी आप इंस्टॉल करना चाहते हैं ड्राइवर्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसको C ड्राइव में करना चाहता हूँ तो मैं C में ही रहने दूंगा और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने एक यूज़र लाइसेंस एग्रीमेंट शो हो जाता है, जिसको आपने अच्छे से रीड कर लेना है और उसके बाद एक्सेप्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें कुछ मिनट लग सकते हैं, तकरीबन 5 मिनट लगेगा। और इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद फिनिश पे क्लिक करने के बाद एक विंडो पॉपअप हो जाएगी जो आपसे रिस्टार्ट मांगेगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपने रिस्टार्ट कर देना है। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।